दुनिया का एक ऐसा देश है जहां जमीन के नीचे अरबों का खजाना है, लेकिन फिर भी लोग गरीब हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ वेनेजुएला देश की। यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा तेल भंडार है, इतना तेल कि कई अमीर देशों से भी ज्यादा। लेकिन खराब सरकार और आर्थिक संकट की वजह से यहाँ की करेंसी की कीमत लगभग खत्म हो गई। हालत इतनी खराब हो गई कि लाखों लोग इस देश को छोड़कर भागने लगे। सोचिए, दुनिया का सबसे ज्यादा तेल फिर भी गरीबी। अगर आपको ऐसे ही हैरान कर देने वाले फैक्ट्स चाहिए तो अभी फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।